अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम गम्बोरों की जो ये वैक्सीन है वो आज हम करने जा रहे हैं। वैक्सीन करने का असूल ये होता है कि सूरज निकलने से पहले या सूरज गरूब होने के बाद। तो मैं शुरू से सुबह के टाइम ही वैक्सीन करता हूँ। ये है IBD मेड इन कोरिया लाइव वैक्सीन है ये, और ये मैंने इस बाल्टी में पानी डाला हुआ है और अब मैं इसको ओपन करके इसमें डालूँगा और टाइम नोट कर लूँगा, क्योंकि सिर्फ 45 मिनट ये पानी उनके आगे रहेगा, उसमें वो पी लेंगे। रात के मैंने प्यासे किए हुए हैं। तो उसके बाद इसको उठा के पानी को अपने चिक्स के इर्द गिर्द, खुडों के इर्द गिर्द नहीं फेंकना है, बल्कि इसे दूर फेंकना है और फिर बर्तन जो हैं वो अच्छी तरह से धो लेने हैं। ये मैंने इसे ओपन कर लिया है और इसमें ये इस तरह से पानी डाल के तो इसको ये फ़ौरन हल हो जाती है गोली, और फिर इसे वापस हम इस तरह से डाल देंगे और इसको अब हम फ़ौरन से चिक्स के आगे रखेंगे और वो पी लेंगे। ये अब मैंने बर्तनों में डाल के तो ये पानी रख दिया है। तमाम ब्रूडर्स में सबको, सारे चिक्स जो हैं उनको, ये दोनों ब्रूडर्स ये हैं, एक ये है और एक ये है और एक ये है। तो देखें